अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम माय यूट्यूब चैनल वेकअप एंड मेकअप बाय फाहद में। तो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो को पसंद करने का, देखने का, इनको लाइक करने का। उन दोस्तों का बहुत शुक्रिया जो मेरे चैनल को पसंद करते हैं और इसको सब्सक्राइब करते हैं। मुझसे कुछ दोस्तों ने सवाल किया था कि हम बालों को जब भी ब्लो ड्राई करते हैं, हम बालों को स्ट्रेट करने की कोशिश करते हैं तो हमारे बालों में वो लुक नहीं आती कि जिस तरह से स्ट्रेटनर से बालों को स्ट्रेट किया जाता है। ब्लो ड्राई से जब भी आते हैं एक तो वॉल्यूम नहीं आता स्ट्रेट बालों में और ब्लो ड्राई के साथ, और दूसरा है कि बालों में स्मूथ लुक और स्ट्रेट लुक नहीं आती बालों में। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि बालों को स्ट्रेट ब्लो ड्राई करने का तरीका क्या है, इससे बालों में वॉल्यूम कैसे आ सकता है और इससे बालों में शाइन स्मूथनेस किस तरह आ सकती है, और इससे आपको ब्लो ड्राई की टेक्निक्स वो बताऊंगा कि जिससे आपको स्ट्रेटनर जिनके पास अवेलेबल नहीं भी है, ब्लो ड्राई से भी वो बाल ऐसे स्ट्रेट होंगे कि जैसे आपने स्ट्रेटनर यूज किया हुआ है। तो चलिए आपको स्टार्ट करते हैं ब्लो ड्राई। तो दोस्तों सबसे पहले ये है कि मैं आपको हर वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि कोई भी स्टाइलिंग करनी हो तो उसमें सबसे बेसिक जो चीज है उसमें ये होता है कि बालों को सेक्शन करने का तरीका। सेक्शन जब तक आपके अच्छे नहीं होंगे, आप कर्ल्स कर लें, ब्लो ड्राई कर लें, स्ट्रेट कर लें, स्ट्रेटनर से या ब्लो ड्राई से कोई भी आप स्टाइलिंग कर लें या कुछ भी आप करें तो उससे आपकी उस तरह से परफेक्शन नहीं आती कि जिस तरह से प्रॉपर एक तरीके से सेक्शन निकाल के तो उससे काम किया जाए। तो ये सबसे पहले आप ब्लो ड्राई भी करना है, स्ट्रेट भी करने हैं, कर्ल्स भी करने हैं या ब्लो ड्राई स्ट्रेट भी करने हैं, उसमें सबसे पहले आपके सेक्शंस जितने अच्छे होंगे काम उतना खूबसूरत, नफीस और प्यारा लगेगा। तो चलिए आए पहले बालों में सेक्शन करते हैं, फिर उसके बाद बालों में ब्लो ड्राई स्टार्ट करते हैं। ये देखें दोस्तों, ये हमारे सेक्शंस हैं बालों के जो हमने ब्लो ड्राई करने के लिए सेक्शंस निकाले हैं। ये हमने क्राउन का सेक्शन, क्राउन और फ्लिक का सेक्शंस लिया है। इसका इजी वे जो होता है सेक्शनिंग का वो यही होता है कि हम क्राउन और फ्लिक दोनों का हम इकट्ठे सेक्शन निकाल लेते हैं और साइड भी उसी तरीके से ही इसी की तरतीब में आएंगे सेक्शन, जो साइड पे हम सेक्शंस लेंगे। फिर ये हमारे पास बचता है बैक हेड का एरिया। बैक हेड के एरिया में ये होगा कि अभी हमने इसमें अपनी पसंद से लेना है, अपनी जितनी आपको जरूरत है, जितनी आपने जरूरत ब्लो ड्राई करने के लिए जितने बालों की जरूरत है हम उस हिसाब से ही सेक्शन लेंगे। अभी मैंने यहाँ पे इतना सेक्शन लिया ताकि जितने में ब्लो ड्राई अच्छे और खूबसूरत तरीके से हो जाए। तो चलिए आए ब्लो ड्राई हम स्टार्ट करते हैं। ब्लो ड्राई स्टार्ट करने के लिए इसके लिए सबसे पहले हम इसको दो पार्टीशन में तरतीब देंगे, फिर उसके बाद हम ब्लो ड्राई स्टार्ट करेंगे। ब्लो ड्राई स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सबसे पहले एक चीज बता दूं कि ब्लो ड्राई स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले रूट्स को नीट किया जाता है। बाज हजरात ये करते हैं कि ब्लो ड्राई कर लेते हैं लेकिन उनकी रूट्स नीट नहीं होती। ये जहन में रखिए कि जब तक रूट्स नीट नहीं होंगी तब तक ब्लो ड्राई में खूबसूरती नहीं आएगी, वो नेचुरल लुक नहीं लगेगी। वो ये लगेगा कि जैसे आपने बस किसी अनाड़ी बंदे से काम करवा लिया, जो रूट्स उसने बिल्कुल जैसी थी एज इट इज छोड़ दी और आगे से बालों को उसने नीट कर दिया, स्ट्रेट कर दिया। इसलिए सबसे पहले बालों की रूट्स को नीट करेंगे, फिर उसके बाद हम बालों को आगे नीचे की तरफ से स्ट्रेट करेंगे। ये देखेंगे सबसे पहले हम रूट्स को नीट करेंगे, साइड से नीचे से, तो फिर हम ऊपर से इसको
देखें बाल कितने स्मूथ, रूट से भी बिल्कुल नीट हैं और रूट्स के साथ देखें एंड तक आपको बिल्कुल स्मूथ, स्ट्रेट और टेंगललेस बाल रखेंगे। जी दोस्तों, ये था हमारा स्ट्रेट ब्लो ड्राई स्मूथ एंड सिल्की बालों के साथ। अब ये देखें, बालों में एक एक बालों के रेशे अलग अलग आपको नजर आएंगे। बालों में स्मूथनेस चेक करें और बालों में शाइन चेक करें। ये सिर्फ ब्लो ड्राई है, ब्लो ड्राई से ही ये मैंने किया है, इसमें स्ट्रेटनर यूज नहीं किया।
तो इस तरह से बहुत इजी टिप्स के साथ मैंने आपको बताया है कि स्ट्रेट ब्लो ड्राई कैसे किया जा सकता है। अब देखिए बालों में वॉल्यूम भी है और बालों में थिकनेस भी है, और बाल देखिए कहीं से वो नहीं हुए कि बाल चिपक गए होंगे या बालों में वॉल्यूम नहीं रहा। ब्लो ड्राई के बाल चिपक जाते हैं, स्ट्रेट करो तो बाल चिपक जाते हैं। इसमें देखें आपको कोई बाल चिपके नहीं है और बालों में शाइन और स्मूथनेस भी है। तो ये था हमारा ब्लो ड्राई स्ट्रेट बालों के साथ। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसको दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, इसको लाइक करें, मेरे चैनल वेकअप एंड मेकअप बाय फहद को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मैं एक और बात बताता चलूं कि अमूमन जो सवाल किया जाता है वो ये किया जाता है कि कोई भी काम करो, स्ट्रेट करो, स्ट्रेट ब्लो ड्राई करो, कुछ भी करो, बाल डैमेज हो जाते हैं। तो मैं सिर्फ इसमें ये बताऊंगा कि बाल कभी भी डैमेज नहीं होता। ब्लो ड्राई करें, स्ट्रेटनर करें, जितना भी स्ट्रेटनर कर सकते हैं करें, जितने भी आप इनवर्ट्स आउटवर्ट जितने कर्ल्स करने हैं स्ट्रेटनर करें, जो भी करें बाल डैमेज नहीं होता। लेकिन सिर्फ और सिर्फ उसमें क्या करना होता है कि बाज ब्यूटिशियन जो होते हैं, बाज हेयर ड्रेसर जो होते हैं वो ये होते हैं कि बालों को स्ट्रेट करते हैं और वहीं पे स्ट्रेटनर उस ब्लो ड्राई या स्ट्रेटनर को होल्ड दे देता है। ये बालों को होल्ड नहीं दें। जब मैं आपने देखा होगा मैंने जितना भी ब्लो ड्राई मैंने किया है मैंने होल्ड नहीं दिया बालों को कहीं भी। वन गो में बालों को पकड़ के तो वन गो में बालों को मैं ब्लो ड्राई करता रहूं। वन गो में बालों को आप स्ट्रेटनर करें, ब्लो ड्राई करें, कभी भी आपके बाल डैमेज नहीं होंगे, कभी भी आपके बालों में रूखापन नहीं आएगा। तो बस ये कि बालों को ऑयलिंग करते रहें, बालों में अच्छे से मसाज करें आप बालों में, और बालों को वन गो में आप जो भी करना है स्ट्रेटनर करें या ब्लो ड्राई करें, आप सिर्फ वन गो में करें तो आपके बाल कभी भी डैमेज नहीं होंगे। या बालों के कई कलर्स उड़ जाते हैं, आपके बाल कभी भी खराब नहीं होंगे उससे। इंशाल्लाह आपको मेरी वीडियो ये जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी दोस्तों से शेयर करें, इसको लाइक करें, मेरा चैनल वेकअप एंड मेकअप बाय फहद को देखते रहें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ जल्द मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज।